हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माई चैनल। तो फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों के लिए क्वांटम का हाई टेक मिनी यूएसबी कीबोर्ड लेकर आए हैं, जिसका मॉडल नंबर QHM73078, जो कि एक मिनी कीबोर्ड यूएसबी टाइप है, जिसे हम लोगों ने ऑफलाइन मार्केट से ही खरीदा है, लेकिन ये अमेजन की साइट पर भी अवेलेबल है। जिसकी आप देख सकते हैं इधर जो है कि बॉक्स के अंदर इसके सारे मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स दिए गए हैं, जैसे कि इंपोर्टेड, मार्केटेड एंड सपोर्टेड, मैन्युफैक्चर्ड, मंथ ऑफ मैन्युफैक्चर्स, ETC एंड अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं अंदर से कैसा बॉक्स होता है। सबसे पहले इसको तो हम लोगों ने ओपन करके एक बार यूज कर चुका है कि देखें, दुकान पे लेते समय इसको अनबॉक्सिंग हम लोग कर चुके थे, लेकिन आज फिर से एक बार अनबॉक्सिंग कर दे रहे हैं। बॉक्स को ओपन करते ही आपको फर्स्ट ऑफ ऑल मिनी USB कीबोर्ड देखने के लिए मिल जाएगा, जो